तो गाइस यहाँ पर हम लोग का जो सेटअप है, जो कि बेस ट्यूब है, यहाँ पर पूरा रेडी हो चुका है और साउंड टेस्टिंग करने वाला हूँ। और आप लोग जरूर से हेडफोन को यूज़ कीजिएगा, तभी आप लोग को साउंड को पता चलेगा जो साउंड कैसा दे रहा है। आप लोग मैं यहाँ पर साउंड को प्ले कर रहा हूँ और आप लोग जरूर से वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना भूलना ही मत। बहुत ही मेहनत होता है वीडियो बनाने के लिए। तो चलो यहाँ